नमस्कार, मैं सूर्य हूँ और ये मेरा सौर परिवार है। हमारे सौर परिवार में 8 ग्रह होते हैं। नंबर 1 बुध, नंबर 2 शुक्र, नंबर 3 पृथ्वी, नंबर 4 मंगल, नंबर 5 बृहस्पति, नंबर 6 शनि, नंबर 7 अरुण, नंबर 8 वरुण। और ये सब अपना परिचय देंगे। नंबर 1 बुध। मैं बुध हूँ, मुझे इंग्लिश में मरकरी कहते हैं। मैं सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह हूँ और सूर्य से पहला। मैं अपनी दूरी बनाने के लिए 3 बार घूमता हूँ। मुझे आप पृथ्वी के अंदर 18 बार फिट कर सकते हैं, फिर भी थोड़ी जगह खाली है, मैं इतना छोटा हूँ। नंबर 2 शुक्र। मैं शुक्र हूँ, मुझे इंग्लिश में वेनस कहते हैं। मैं सौरमंडल का दूसरा ग्रह हूँ। मेरे घने वातावरण गर्मी का प्रकाश देते हैं, जैसे मैं सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह बन जाता हूँ। मैं सभी ग्रह के प्रति घूमता हूँ। नंबर 3 पृथ्वी। मैं पृथ्वी हूँ, मुझे इंग्लिश में अर्थ कहते हैं। मैं सौरमंडल का तीसरा ग्रह हूँ। मेरे अंदर पानी होने की वजह से मुझे नीला ग्रह भी कहा जाता है। और मैं ही एक ऐसा ग्रह हूँ जिसके ऊपर जीवन बिताया जा सकता है। और मेरा एक उपग्रह भी है जिसका नाम चंद्रमा है। नंबर 4 मंगल। मैं मंगल हूँ, मुझे इंग्लिश में मार्स कहते हैं। मैं सौरमंडल का चौथा ग्रह हूँ। मेरा एक पतला वातावरण है। मेरे 2 उपग्रह भी है जिसका नाम डिमोस और फोबोस है। मेरे अंदर आयरन और ऑक्साइड होने के कारण मुझे लाल ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। नंबर 5 बृहस्पति। मैं बृहस्पति हूँ, मुझे इंग्लिश में जुपिटर कहते हैं। मैं सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह हूँ और मैं सौरमंडल का 5वां ग्रह हूँ। मैं हर 10 घंटे में घूमता हूँ। मैं पृथ्वी का एक चक्कर लगाने में 12 पृथ्वी वर्ष लेता हूँ। नंबर 6 शनि। मैं शनि हूँ, मुझे इंग्लिश में सैटर्न कहते हैं। मैं सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह हूँ। सूर्य का छठा ग्रह हूँ। पूरी तरह से गैसों से बना हूँ। नंबर 7 अरुण। मैं अरुण हूँ, मुझे इंग्लिश में यूरेनस कहते हैं। और मैं सौरमंडल का 7वां ग्रह हूँ और हमारे सौरमंडल में तीसरा सबसे बड़ा गैस है। मीथेन, हाइड्रोजन, हीलियम वातावरण के कारण मैं ज़्यादातर नीले रंग का दिखाई देता हूँ। नंबर 8 वरुण। मैं वरुण हूँ, मुझे इंग्लिश में नेपच्यून कहते हैं। मैं सौरमंडल का 8वां ग्रह हूँ। मेरे नीले रंग की आकर्षिति में मेरे बाह्य क्षेत्र में मीथेन के निशान है। मेरा कोई उपग्रह नहीं है, मैं सबसे दूर ज्ञात ग्रह हूँ। आशा होगी आपको हमारा परिचय अच्छा लगा। धन्यवाद।